जैसे आपने मेरे पास 21 तारीख को आए थे और दर्द आपका ज्यादा था, गर्दन में भी, कंधे में भी, कमर में भी और यहाँ ये जो डॉर्सल रीजन में। और आज 5 दिन हो गया है, दर्द कितना कम है आपका पूरा? बहुत बहुत कम है। हल्का फुल्का है? हल्का फुल्का है या नहीं है? वो भी नहीं। वो भी नहीं है। चलिए ठीक है। तो हम लोग इतना ही पूछ रहे थे कि जो हमने एक्सरसाइज दिया था उसको उसी दिन फायदा हो गया था? जो हमने मतलब कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट दिया था मैंने, जो नहीं एक्सरसाइज कराया था लिटा के, तो उसी से फायदा हो गया था? चलिए ठीक है, बहुत अच्छा।